हे गाइस, तो आज हम स्मार्ट डैश कैम प्रो जो कि क्यूबो का है, हीरो ग्रुप वेंचर, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं फटाफट। काफ़ी टाइम से मैं एक डैश कैम ढूंढ रहा था। अभी तक कोई भी ऐसा मुझे लगा नहीं जो लेने लायक है, बट इसके थोड़े फीचर और प्लस ये एक मेक इन इंडिया है, तो वो सब देख के मुझे लगा कि इसको ट्राई किया जा सकता है। प्लस प्राइस वाइज भी काफ़ी सही लगा ये मुझे। अराउंड 3800 का ये मुझे पड़ा है अमेज़ॉन से। अभी कुछ प्राइम सेल में मैंने लिया है इसको। ओके गाइस, तो इसके एक बार फीचर देखते हैं फटाफट क्या है इसमें। 100p रिकॉर्डिंग है, लो लाइट परफॉर्मेंस, वाइड एंगल, इंटेलिजेंट इवेंट, पार्किंग मोड, ओके, मल्टीपल रिकॉर्डिंग ऑप्शन, एच डी कार्ड गाइस में 256 GB तक का सपोर्ट है, ऐसा क्लेम करते हैं। ये रिकॉर्डिंग ऑन डिमांड, टाइम लैप्स एंड वाईफाई कंपैटिबल। ओके, ये इसका प्राइस है 5990 मेंशन है इसमें। और कुछ खास ये क्या है, वन डिवाइस मैनी बेनिफिट, वीडियो एविडेंस अगेंस्ट कार एक्सीडेंट। यस, तो गाइज ये फीचर काफ़ी यूज़फुल हैं और मुझे लगता है कि इंडिया में आपको, बल्कि कहीं पर भी, कार डैश कैम कैमरा होना बहुत ज़रूरी है। एक प्रूफ रहता है हमारे पास कि कभी भी कुछ मिस हैपनिंग होती है, उसमें गलती किसकी थी, हमारी थी, नहीं थी, उन सब चीज़ों के लिए। प्लस आप कहीं जाते हैं तो आपको कुछ ना कुछ बेटर, कुछ मेमोरीज़ आपके पास रहेंगी हमेशा के लिए। तो गाइज़, जर्नी व्लॉगिंग लिखा है इसमें, मुझे देखना है अभी क्या क्या फ़ीचर है इसके अंदर। प्रोवाइडेड प्रूफ ऑफ क्लेम, ओके, ये सब हम बात कर ही चुके हैं। बाकी तो इजी नेविगेशन आई थिंक ये मेरे वाला नेविगेशन फीचर वाला नहीं है। इसके अंदर एक और वेरिएंट है जो सबो वेरिएंट है, जिसके अंदर नेविगेशन का भी है। बेटर इवेंट एक्सेस, यूज़र फ्रेंडली ऐप। ओके गाइस, तो ठीक है, ओपन करते हैं इसको। ओके, दो टेप हैं इसमें। ओके, चार्जर 2.4 एम्पियर और 1.0 एम्पियर, क्यूबो का ही। कैमरा, और क्या है इसके अंदर। ओके, काफ़ी बड़ी वायर है, ये चाहिए भी होगी हमारे पास। कुछ स्टिकर्स भी दे रखे हैं इन्होंने, देखेंगे इसको कैसे लगाना है। ओके, और इसकी, अच्छा, देन कुछ इसका ये क्लिप है जो इंस्टॉलेशन में यूज़ होगा। और ये है 12 मंथ लिमिटेड वारंटी है इसके अंदर। गिव अ मिस कॉल, इतना इतना इतना। ओके, तो गाइस, ये सब हमें इसके से एक्सेसरीज मिली हैं। तो ये कंप्लीट सेटअप है इसका। माइक्रो एसडी स्लॉट, ये पावर के लिए है इसका। ओके, बाकी कोई मैनुअल कुछ है नहीं कि इसको कुछ लगाने का तरीका अगर उन्होंने दिया हो, कुछ है नहीं इसके अंदर। चेक करना पड़ेगा मुझे कि लगना कैसे है ये। सो गाइस, हाँ, अनबॉक्सिंग वीडियो में अभी तो इतना ही। मैं देखता हूँ इसको कैसे लगाना है एक बार कार पे अपनी, और उसकी भी मैं वीडियो शूट करूँगा और फिर शेयर करूँगा आप लोगों के साथ। इसके बाद गाइस, मैं इसे एक बार यूज़ करके भी देखता हूँ कि क्या इसके फ़ीचर है, कितना यूज़फुल लग रहा है, क्या इसकी क्वालिटी है कैमरे की, क्या नहीं है। बट अभी मेरे ख्याल से 3800 में एक अच्छी डील है। और जैसा कि पहले ही हम सब जानते हैं कि ये बहुत ज़रूरी है, जो मुझे लगता है अगर आप एक कार चला रहे हैं तो इन सब चीज़ों के लिए कुछ ना कुछ आपके पास एक प्रूफ होना चाहिए, चाहे वो इंश्योरेंस क्लेम के लिए हो, चाहे कुछ इनकरेक्ट चालान जो आजकल हमारे एरिया में बहुत चलता है, प्लस वीडियो एविडेंस अगेंस्ट कार एक्सीडेंट। ओके, थैंक्स, बाय बाय।